हाय गाइस, हमने मार्केट से विक्स का मेंथल फ्लेवर वाला टॉफ़ी लेके आए थे। ठीक है, तो ये 1.8 ग्राम इसका नेट वेट है एंड इसका प्राइस मार्केट प्राइस ₹1 है। ठीक है, और ये कफ के लिए बहुत ही अच्छा है। ठीक है, चलो इसको ओपन करके टेस्ट करके देखते हैं इसका टेस्ट कैसा है। बहुत ही स्ट्रॉन्ग मिंट फ्लेवर है और कफ के लिए बहुत ही अच्छा है। सब में मिंट फ्लेवर है विक्स के सारे टॉफ़ीज़ में, बट इसमें ज़्यादा ही है फ्लेवर कुछ आ रहा है। ओवरऑल गुड, नाइस। 4.2 आउट ऑफ 5।